तो आज मेरे ब्लॉग की शुरुआत होती है मेरी योगा क्लासेस के साथ। तो वहाँ से आने के बाद हमारे घर में आजकल एक स्ट्रीट कैट अपने 3 क्यूट किटन्स को लेके आई है। यार सच में वो किटन्स इतने क्यूट है ना, तो मेरा सारा टाइम आजकल उन्हीं के संग पास हो रहा है। फिर मैंने उनको दिया खाना और इतने फटाफट उन्होंने खाना खाया। तो उनको खाना देने के बाद मैंने भी किया ब्रेकफास्ट और पी ठंडी ठंडी लस्सी, क्योंकि यार आजकल गर्मी काफ़ी बढ़ चुकी है। फिर निपटाए अपने डेली रूटीन के काम और शाम को जाना था मार्केट, वहाँ से की कुछ शॉपिंग। फिर चले गए थे हम जूडियो और वहाँ से देखी ड्रेसेस और कुछ ड्रेसेस मैंने की ट्राई। वैसे ड्रेसेस काफ़ी अच्छी आई हुई हैं। लिया क्या क्या वो देखिएगा नेक्स्ट ब्लॉग में। घर आने के बाद एक पड़ोस में एक बच्चे का था बर्थडे, वो देखे गया था केक और पिज़्ज़ा, उसको खा के क्या हमने एंजॉय। होप यू ऑल्सो एंजॉय माई वीडियो। प्लीज लाइक